तो सबसे पहले गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है, फिर लिखना है माई इंस्टेंट और आपको ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। और यहाँ से आप किसी भी तरीके के साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी फ्री में। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? रोम अब देख तू अब तू गया बेटा, अब तू गया।